Go. बर्तमान बड़ खबर जहाँकि पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट जारी है रेड अलर्ट घरे रहिबाकु परामर्श प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी करिछि पाणीपाग विभाग तेज जाना संपूर्ण अपडेट केउ सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब होनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करा सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतु तेज अविश्रांत वर्षा देशर आर्थिक राजधानी मुंबई सहित पड़ोशी पुणेर स्थिति बेहाल करिछे पुणे लगाण वर्षा जोगु 6 जनक मृत्यु मध्य होई सारलाणी मुंबई स्थिति मध्य ठीक नहीं दिन तमाम लगाण वर्षा साधारण जनजीवन को अस्तव्यस्त करिछे एसबु भितर मुंबई पर रेड अलर्ट जारी करिछे पाणीपाग विभाग तेज एठारे भीषण वर्षार आशंका आसंताकाली सकाळ 8:30 जाए रही पाणीपाग विभाग रेड अलर्ट जारी करने पर मुंबई पुलिस सहरवासी को घर भितर रहा परामर्श देछि सेपरि मुंबई पुलिस पक्षरु एक्स रे कहुଯାଇଛି भारतीय पाणीपाग विभाग आसंताकाली सकाळ 8:30 जाए मुंबई पर रेड अलर्ट जारी करिछे तेणु मुंबईवासी को अनुरोध अति जरूरी नथिले सेमाने घरू बाहर को बाहरंतु नाही जरूरी परिस्थिति रे मुंबईवासी 100 और 112 को डायल करी सूचना दे परिबे तेज आज दिन तमाम मुंबई रे प्रबल वर्षा लगी रही एथिबाई मुंबई एयरपोर्ट रो सेवा ब्याहत होइछे 8टी विमान को बातिल कर दैथा बेले 10टीर गतिपथ परिवर्तन कर जाइछे तेज गत 24 घंटा मध्य मुंबई रे 50 मिलीमीटर रु अधिक वर्षा रेकर्ड कर जाइछे मुंबईर उपकंठ अंचल गुड़िकरे मध्य प्रबल रु अति प्रबल वर्षा होइछे तेज मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे स्थितिर समीक्षा करने सहित रायगड़ा जिलापाल सहित कथा होइछन्ते एसहित बन्या प्रभावित लोकों सहायता करने को कहते रायगढ़ पुणे रास्तार भूस्खलन हेबारु तामहिनी घाटे यातायात बाधाप्राप्त होइछि तेज पुणे रे लोकों घरे और रास्तार आंठुए उच्चर पानी चली खड़ग वासला डैम और अववाहिकार प्रबल वर्षा होइछे स्थितिर मुकाबला सेना सहित एनडीआरएफ टीम को पुणे पठा जाइछि।